पैटला बहुत टाइट है, तो पैटला फेमोरल जो जॉइंट है उसको रिलीज कर रहे हैं। जो ये पैटला जो मूवमेंट है वो भी काफ़ी टाइट हो रखी है। इसमें क्या है, रेंज में और मोबिलिटी में बहुत प्रॉब्लम होता है। चलने पर आ गया तो जरूरी है। नहीं है जैसा बोलेंगे वैसा करना है। आपको सारे एक्सरसाइज हम बता देंगे, वो सारे एक्सरसाइज में 2 बार करना है। और जैसे ही आपको मतलब थोड़ा सा दर्द हो तो आप आइसिंग कर सकते हैं, ठीक है, 10 से 15 मिनट। वो आप दिन में 2 बार करके कीजिएगा। हाँ, और एक्सरसाइज करना आपको दिन में 2 बार। और जो पॉस्चर है उसको बहुत अच्छे से आपको मेंटेन रखना है।